अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम मेरी आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज वीडियो काफ़ी मज़े की होने वाली है क्योंकि आज हम लोग अपनी साइकिल के जो है मॉडिफिकेशंस करवाने वाले हैं। हैंडल वगैरह पे जो है स्टिकरिंग करवाने वाले हैं और क्लच लीवर जो भी है उस पर हम लोग करवाने वाले हैं आज स्टिकरिंग। जैसे कि हमने कल के व्लॉग में कहा था कि बारिश वगैरह थी इसीलिए व्लॉग नहीं बन सका तो स्टिकरिंग वगैरह का। तो अभी चलते हैं हम लोग, आज हम लोगों ने वो काम करना है। उसके बाद जो हमने सीट खोली हुई है सीट का काम भी इंशाल्लाह करना है, तो सीट का काम भी करेंगे। और दूसरा जो है सीट का काम तो खैर कल परसों करेंगे, लेकिन आज का जो काम है हैंडल और लीवर वगैरह का तो वो काम आज लाजमी करेंगे। और बाकी हम लोग उसी जगह पे हैं जैसे उस जगह जिस दिन उस जगह पे थे। तो खैर इन सब को छोड़ो, हम लोग को आज हम लोगों ने करना है जो काम, हम लोग उस पर ध्यान देते हैं। अभी लाइट भी है और टाइम भी सही टाइम है, नॉर्मल टाइम है। तो अभी चलते हैं हम लोग, जल्दी से चलते हैं अपने घर पे। टायर हैंडल वगैरह खोलते हैं, लीवर वगैरह खोलते हैं, बैठते हैं बाइक पे और चलते हैं फिर अपनी लोकेशन पर नहीं, मॉडिफिकेशन शॉप पर चलते हैं। देखते हैं क्या क्या काम हो सकते हैं, क्या क्या नहीं हो सकता, सारा काम देख लेते हैं। तो चलते हैं हम लोग, हैंडल वगैरह खोलते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं सीधा मॉडिफिकेशन शॉप पर। तो फाइनली इसका भी काम हो गया, ये लिखाई भी हो गई है। दूसरा ये जो इसके लीवर के ऊपर था
ये भी हो गया है सारा। तो ये 2-3 काम जो हैं आज हो गए। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।